ये हमारा गिफ्ट है। तो अब हम इसे खोलने वाले हैं। तो चलिए, अगर आपको इसके अंदर देखना है, देखिए इसके अंदर से आवाज़ आ रही है। अगर आपको देखना है इसके अंदर क्या है, There is unboxing video। यस, अगर आपको देखना है इसमें क्या है तो चलिए इस वीडियो को लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिए। तो चलिए अब हम इसे खोलते हैं। इसकी स्लैपर पिन यहाँ लगी रहती है, लेकिन हम म्यूजिक में खोल देंगे नहीं। तो सबसे पहले हम इसमें देखेंगे इसमें क्या है। तो इसमें भी आवाज़ आ रही है बहुत। हाँ, ये देखिए, है ना। तो वाओ, इसमें दोस्तों ये देखिए पेंसिल वगैरह खुला है। वाओ, 5 रुपीज़ भी है इसमें। देखिए इरेज़र और 5 रुपीज़, ऑरेंज शार्पनर और पेंसिल है। तो हम इसके अंदर ही इन्हें सबको वापस रख देंगे। तो अब मैं इसे वापस लगा के रख दूंगी। और ये रहा हमारा क्लिप हेलमेट। सॉरी, देखिए कैसा लग रहा है, बढ़िया लग रहा है ना। तो और हम छोड़ देते हैं क्लिप। ये देखिए, ये है क्लिप्स। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो लाइक और सब्सक्राइब जरूर कीजिए। बाय।